अगर तुम स्कारफाल में शॉटगन यूज़ करते हो लेकिन किल्स नहीं आ रहे तो प्रॉब्लम गन में नहीं है, तुम्हारी टेक्निक में है। आज का वीडियो पूरी गेम चेंजिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं तुम्हें सिखाऊंगा शॉटगन को फास्ट कैसे बनाएं, वन शॉट किल कैसे लें और प्रो प्लेयर की तरह रश कैसे करें। तो मैं इतनी सारी टिप्स एक वीडियो में कवर नहीं कर सकता, तो आप कमेंट करें कि हमें यह वीडियो चाहिए तो मैं भाई कल तक आपको ये वीडियो डाल दूंगा, तो आपको सिर्फ कमेंट करना होगा।